किसान बहुत ज्यादा दूध पी कर बहुत मोटा हो जाता है। किसान की भूख दिन पर दिन बढ़ती ही जाती है, तो वह अपनी प्यारी मुर्गी को चिकन बनाकर ही खा जाता है। फिर भी किसान बहुत भूखा ही रहता है। तो किसान कबूतर को बहुत ज्यादा पिज्जा लाने के लिए कहता है। कबूतर डर के मारे बहुत ज्यादा पिज्जा का ट्रक ले आता है। अब किसान बहुत पिज्जा खाने लगता है और किसान का पेट खराब हो जाता है। फिर कबूतर कई से संतरा का जूस लाकर किसान के हाथों में दे देता है। किसान जादुई जूस पीकर ठीक हो जाता है और कबूतर बहुत रोने लगता है। फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।